मेन जो प्रॉब्लम था ये बुशिंग का प्रॉब्लम था। जो ब्लोअर का साइड में जो बुशिंग लगता है, देखिए यहाँ से ध्यान से। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एसएस स्कूल पॉइंट। आज एक कंप्लेन आया है सैमसंग प्लान मॉडल में EU154 एरर कोड आ रहा है। तो कस्टमर ने अभी कॉल किया थे, देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम। बेसिकली प्रॉब्लम EU154 में आता है गूगल का डायग्राम से, मतलब जो फॉल्ट मिलता है इसमें वायरिंग फॉल्ट होने से भी होता है, कोई जैक वगैरह लूज होने से भी EU154 आता है। उसके बाद मोटर का कोई मोटर जल गया, नहीं तो ब्लोअर का से नहीं घूम रहा है, नहीं ब्लोअर जो मोटर का ब्लोअर है वो कोई टूट गया, उसके वजह से भी EU154 आता है। और पीसीबी का फॉल्ट होने से भी EU154 आता है। चल के देखते हैं कस्टमर घर में क्या कंप्लेन आया है और किस वजह से ये प्रॉब्लम हो रही है। सो यही है मशीन सैमसंग का। देखिए यहाँ पे EU154 डिस्प्ले में शो हो रहे। तो हम कस्टमर ने जैसे बोला था EU154 हमारा एरर कोड आ रहा है, इसी वजह से हमारा कूलिंग भी नहीं हो रहा है। चलिए चल के देखते हैं ये EU154 किस लिए आता है। अभी हमने इसको ऑफ करके बॉडी खोलने वाला है। आप ध्यान से देखिए, मैं थोड़ा सा जूम करके देखा रहा हूँ EU154 एरर क्यों आ रहा है। अभी चलिए देखते हैं। देखिए मैं सारा कवर जो है खोल दिया है, इसका ड्रेन जो है देखिए ध्यान से उसको खोल दिया। इसका जो नीचे में देखिए उसका जो कवर है कैबिनेट है उसको अच्छे से खोल के नीचे रख लिया। रखने के बाद हमने अभी एसी को देखते हैं इसमें क्या फॉल्ट हो रहा है, फॉल्ट किसी वजह से फॉल्ट आ रहा है हमने उसको आइडेंटिफाई करेंगे। आज वीडियो में बने रहिए, देखते रहिए। अभी हमने इसको ऑन करेंगे, देखते फॉल्ट क्या हुआ है। सो मशीन को ऑन कर लिया आपने, देखिए ये ऑन हो गया। ये ऑन होने के साथ साथ ही ब्लोअर नहीं घूम रहा है। मैं इसको हाथ से थोड़ा सा घुमा दिया तो घूम गया। देखिए ये यहाँ से बहुत साउंड कर रहा है, आपको वीडियो में मैं दिखा नहीं पा रहा हूँ, बट इसमें जो ब्लोअर है उसमें बहुत जाम हो रहा है। मेन जो प्रॉब्लम था ये बुशिंग का प्रॉब्लम था। जो ब्लोअर का साइड में जो बुशिंग लगता है, देखिए यहाँ से ध्यान से, ये बुशिंग पूरा ड्राई हो गया है। ध्यान से देखिए, ड्राई हो के ये ब्लोअर इस साइड में आके लग रहा है, इसीलिए एरर मार रहा था। अभी इसको हमने रिप्लेस करके लगा के देखेंगे, चला के देखेंगे आपको। तो एसी को हमने ऑन कर लिया। देखने इसका जो मेन फॉल्ट था, इसका जो ब्लोअर था, यहाँ पे ध्यान से देखिए इस साइड में बुशिंग लगता है ना, वो वाला खा गया था, इसलिए मोटर जो रोटेट नहीं कर रहा था, इसलिए एरर आ रहा था। अभी हमने इसको ऑन करके डिस्प्ले में देखिए और कुछ भी एरर नहीं आ रहा है। ध्यान से इसका मेन जो प्रॉब्लम था बुशिंग का प्रॉब्लम था, इसी वजह से फैन अच्छे से नहीं चल रहा था, एरर को आ रहा था। भी हो सकता है, बट हमारा यहाँ पे मोटर का ब्लोअर का इशू था। हमने बुशिंग को चेंज कर दिया। यहाँ पे हमारा जो एसी है ठीक हो गया, बट पीसीबी फॉल्ट भी होता है। कोई जगह में आपका मोटर भी ख़राब हो जाता है, कोई जगह ब्लोअर भी ख़राब होता है। तो बहुत सारा प्रॉब्लम है। हमारा यहाँ पे यही प्रॉब्लम हुआ था, ब्लोअर का बुशिंग जो ख़राब हो गया था, उसको हमने रिप्लेस कर दिया। अभी हो गया। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और कुछ गलती हुआ तो माफ़ कर देना। चलते रहते।